ये है वर्लपूल की टॉप लोडिंग फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन। प्रॉब्लम इसमें ये थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती थी स्पिनिंग के टाइम पे। तो हमने इसको खोल के देखा तो इसमें शॉकर पूरे इसके ख़राब हो चुके थे। ये देखिए, ये लेटेस्ट मॉडल है 7.5 किलो का। इसके अंदर 18 इंची वाले शॉकर लगे हुए हैं। शॉकर मैंने रिप्लेस कर दिए हैं, अब ये ठीक चल रही है।